नमस्कार। आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। एक सम्मानित ग्राहक का कहना है, सेल बचपन से ही हमारे जीवन का हिस्सा रहा है। राउरकेला स्टील प्लांट के ठेका श्रमिकों के लिए जागरूकता कार्यक्रम दक्ष आयोजित। और सेल के सहायक यूनिटों के व्यक्तियों को मशरूम खेती प्रशिक्षण प्रदान। अब समाचार विस्तार से। मेसर्स वेद सेसोमेनिका इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के श्री राजीव पांडे ने 22 जुलाई 2019 को राउरकेला स्टील टेलीविजन को दिए एक साक्षात्कार में कहा, हर किसी की जिंदगी से जुड़ा हुआ है यह सेल की उपयुक्त टैगलाइन है, क्योंकि सेल बचपन से ही मेरे जीवन का हिस्सा रहा है और यह संबंध मेरी कंपनी का सेल के साथ स्थायी व्यापार संबंधों के साथ और भी मजबूत हुआ है। वे RSP के सम्मानित ग्राहकों में से एक थे जिन्होंने पहले आयोजित स्टील प्लांट के प्लेट मिल प्लेट्स के ग्राहक मीट में भाग लिया था। गौरतलब है कि देश के कुल 4 क्षेत्रों से 16 संगठनों से संबंधित 25 ग्राहक सेल केंद्रीय विपणन संगठन CMO के अधिकारियों के साथ राउरकेला में आयोजित ग्राहक बैठक में शामिल हुए। सेल के उत्पादों पर संतोष व्यक्त करते हुए श्री पांडे ने कहा, हम भारतीय रेलवे के एक प्रमुख आपूर्तिकर्ता हैं। हम हमेशा सेल उत्पादों को पसंद करते हैं क्योंकि सेल उत्पादों की गुणवत्ता बहुत अच्छी है। RSP के अत्याधुनिक नई प्लेट मिल की प्रशंसा करते हुए उन्होंने कहा, मिल में सभी उन्नत सुविधाएं हैं जिसमें शेयरिंग अल्ट्रासोनिक प्रशिक्षण शामिल है और उन सभी विकासों के लिए जो मिल को अच्छी तकनीक के साथ सर्वश्रेष्ठ मिलों में से एक बनाता है। उम्मीद है कि मिल बढ़ी हुई मांग को पूरा करने के लिए जल्द ही अपनी निर्धारित क्षमता हासिल कर लेगी। श्री पांडे ने ग्राहक मीट पर खुशी जाहिर की जो कंपनी के कुछ पर्यवेक्षण को सामने लाने और सुलझाने में मदद की। उन्होंने पूरे शहर की हरियाली की प्रशंसा की और विशेष रूप से उन पार्कों और फिटनेस पार्कों की सराहना की जो शहर के नागरिकों को फिट रखने में मदद करते हैं। आइए देखते हैं साक्षात्कार की कुछ झलकियां। You have a lasting relationship with Raurkela Steel Plant for the last so many years. Yeah. Since long time with the relationship with SAIL because as a kids har kisi ki zindagi se juda hua hai SAIL, so I think since childhood we are using SAIL products, but in my professional career we are major supplier to Indian Railway. And SAIL quality is good, and Railway recommended only purchase from SAIL. Whenever we sometimes we face problems, some quality, some delivery supply, their production issues, to delivery schedule. So if we can purchase from others, our supplier also, but there is not quality and there are many issues also. And so we have to purchase from SAIL because quality is very good. Sir, you visited the new plate mill today. Yes. What is your observation regarding the potential and capabilities of the mill? Yeah, I visited first time that plant, and fully automatic plant, and I see they are sharing and they are testing inspection purpose, so all products, ultrasonic testing, there was all advanced technology there, and I think good technology. So what are your further expectations in terms of products, service, logistics of RSP? As discussed in meeting today with ED also, Mr. Banerjee sir was ED, and marketing ED Mr. Agrawal sir, because we are facing some problems, some supply issues in their thickness of plates 63 mm and other 50 and above, then matter great. So he convinced us ki 2 to 3 years it will take time because plant capacity is
now only 40 to 50 mm, so over then he will doing efforts, but Mr. Banerjee sir told me ki within 2 to 3 years we will manage, and Mr. Agwal from marketing sir, he told me ki he will discuss with Bhilai plant and he will confirm and for availability that. Yes sir, your observations and feedback are really essential for further improvements. Thanks for pointing out those observations. So our steel city is known for its greenery and scenic beauty. So how did you find the steel city and its our hospital? Really, steel city is very nice greenery city, and I also believe to keep fit. And every day I go to for walk and some yoga meditation yoga also. So yesterday I was thinking 1-2 days will best, but today morning I was surprised where there was a Ispat fitness garden also. I went there in the morning 5 o'clock and so walked there. Countries. Yeah, open gym also there. So and whole city greenery is beautiful. Really, very nice. Thank you, sir. Thanks for sharing your moments with us, sir. राउरकेला स्टील प्लांट RSP में कार्य कर रहे लगभग 120 ठेका श्रमिकों को वित्त वर्ष 2019-20 के प्रथम तिमाही में ठेका श्रमिकों के लिए एक जागरूकता कार्यक्रम दक्ष में शामिल किया गया। HRDC में हर दूसरे बृहस्पतिवार को आयोजित इस कार्यक्रम का उद्देश्य ठेका श्रमिकों को अपनाए जाने वाले सुरक्षा प्रक्रियाओं के बारे में जागरूक करना और उनके कौशल को विकसित करना था। कार्यक्रम के दौरान सामान्य सुरक्षा और RSP के लिए RSP में कार्य विषय पर सत्र आयोजित किया गया, जिसमें स्वयं का विकास, पारस्परिक संबंध, अनुशासन, कार्य स्थिति, SOP, SMP, दलगत कार्य, कल्याणकारी सुविधाएं और विभिन्न प्रेरक योजनाएं जैसे विषयों को शामिल किया गया। वरिष्ठ इंस्ट्रक्टर HRD श्री HC पंडा द्वारा कार्यक्रम का संचालन किया गया। सत्र हर दूसरे सप्ताह महीने में 2 बार आयोजित की जाती है। राउरकेला इस्पात संयंत्र के IPD प्रशिक्षण केंद्र CSR विभाग सेक्टर 20 में 26 एवं 27 जुलाई को 2 दिवसीय मशरूम खेती प्रशिक्षण प्रदान कार्यक्रम आयोजित किया गया। RSP के उप महाप्रबंधक प्रभारी CSR श्री PM बेहरा ने प्रशिक्षण कार्यक्रम के उद्घाटन एवं समापन सत्र की अध्यक्षता की। उप महाप्रबंधक CSR श्री M वेंकट अप्पा राव, सहायक महाप्रबंधक CSR सुश्री मुनमुन मित्र, प्रबंधक CSR श्री PK परिडा एवं विभाग के अन्य वरिष्ठ अधिकारी और कर्मचारी भी इस अवसर पर उपस्थित थे। RSP के पार्श्वचल क्षेत्र नुआगांव ब्लॉक के लिंडा ग्राम के कुल 15 महिलाओं ने इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में भाग लिया। सत्रों में मशरूम उत्पादन प्रक्रिया के सैद्धांतिक इनपुट के साथ साथ व्यावहारिक प्रदर्शन पर प्रशिक्षण दिया गया। CSR विभाग के दोनों प्रशिक्षित मास्टर प्रशिक्षक वरिष्ठ फील्ड सहायक श्री टिंगुस वेरा और श्री बेनेडिक्स एक्का एवं दलपोस गांव के सुमन WRC के पूर्व मास्टर प्रशिक्षण सुश्री कमला टोपो द्वारा प्रशिक्षण प्रदान किया गया। कार्यक्रम का संचालन सहायक महाप्रबंधक CSR सुश्री मुनमुन मित्र ने किया। गौरतलब है कि IPD का मदर कल्चर उत्पादन केंद्र ग्रामीणों को मशरूम की खेती के माध्यम से जीविका उपार्जन करने में मदद करने हेतु सक्रिय रूप से शामिल है। IPD CSR सेक्टर 20 से मदर कल्चर के लिए के लेने के बाद दलपोस का महिला संसाधन केंद्र ने मशरूम के बीज का उत्पादन कर रहा है, जिसे राउरकेला तथा उसके आसपास के क्षेत्रों में रुचि रखने वाले मशरूम किसानों और प्रशिक्षार्थियों को विक्रय किया जा रहा है। आज के हिंदी समाचारों में बस इतना ही। नमस्कार।